हेलो दोस्तों, तो आज हम स्टार्ट करेंगे कुछ हार्ट के डिजीज़ के बारे में। सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर और डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर के बारे में जानेंगे। जो अपना पल्स प्रेशर होता है उसके बारे में जानेंगे। हार्ट साउंड कैसी होती हैं, पिच कैसी होती हैं, हार्ट मरमर क्या होता है, और कार्डियक फेलर, हार्ट अटैक, मायोकार्डियल इन्फार्क्शन क्या होता है, इसके बारे में हम जानेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं ब्लड प्रेशर से। ब्लड प्रेशर दो टाइप का होता है अपना, एक सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर होता है और एक डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर होता है। और एक अपना होता है डायस्टोलिक। क्या होता है कि जब ब्लड प्रेशर दो टाइप का होता है, सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर, डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर। सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर, सिस्टोल आपने कहाँ पर पढ़ा था? वेंट्रिकल सिस्टोल। जब हमारा ब्लड प्रेशर होता क्या है, पहले हम ब्लड प्रेशर को अगर बात करें तो ब्लड प्रेशर क्या होता है कि जब ब्लड हमारे जो आर्टरी होती हैं उनमें फ्लो करता है तो उनकी वॉल पर, जैसे हमारा ये क्या है, ये हमारी आर्टरी जा रही है, ये हमारी कोई आर्टरी है। तो जब ब्लड इसमें फ्लो करता है तो इसकी जो वाल हैं, आर्टरी की वाल हैं, उस पर ये जो है प्रेशर लगाता है। इसी प्रेशर को हम ब्लड प्रेशर कहते हैं। जब ब्लड आर्टरी में फ्लो करता है तो ये आर्टरी की लेटरल वॉल पर एक प्रेशर एक्सर्ट करता है, जिसको हम ब्लड प्रेशर कहते हैं। तो हम क्या कहेंगे? द प्रेशर एक्सर्टेड बाय द ब्लड on the lateral wall of the artery is blood pressure. The pressure exerted by flowing blood on the lateral wall of the artery, यानी जो आर्टरी की लेटरल वॉल होती है, ब्लड फ्लो जब करता है तो उन पर जो प्रेशर एक्सर्ट करता है उसको हम कहते हैं ब्लड प्रेशर। अब ब्लड प्रेशर दो टाइप का होता है, सिस्टोलिक और डायस्टोलिक। अब सिस्टोलिक में क्या होता है, हमने आपको बताया था, ये अपना राइट एट्रियम, लेफ्ट एट्रियम, राइट वेंट्रिकल, लेफ्ट वेंट्रिकल। तो यहाँ से मान लीजिए, अब आयोटा की अगर बात हम करें, आयोटा, तो जब हमारा लेफ्ट वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगा, यानी जब वेंट्रिकल सिस्टोल होगा तो ब्लड इसमें क्या है, तेज़ी से फ्लो होगा। जब हमारा जैसे कि ये लेफ्ट वेंट्रिकल सिस्टोल किया, जब सिस्टोल किया तो उस टाइम पे ब्लड तेज़ी से फ्लो होगा, तो उस टाइम पे ये ज़्यादा प्रेशर एक्सर्ट करेगा, तो उस ब्लड प्रेशर को हम कहेंगे सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर। इसकी जो नॉर्मल रेंज होती है सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर की, अगर हम एवरेज की बात करें तो वो होती है 120 मिलीमीटर ऑफ मरकरी। लेकिन अगर हम एक रेंज की बात करें, क्योंकि अगर 120 अगर हम किसी का सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर नापते हैं तो सभी का तो 120 आएगा नहीं, किसी का 115 आएगा, किसी का 125 आएगा, किसी का 110 भी आ सकता है। तो हम क्या उसको पेशेंट तो बोल नहीं सकते, तो उसकी जो रेंज होती है ब्लड प्रेशर की, ये होती है 100 to 130 mm ऑफ मरकरी। अगर सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर 100 से 130 के बीच में आता है तो उसका ब्लड प्रेशर नॉर्मल होता है। तो अब हम करेंगे डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर। अब डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर क्या होता है, तो जब हमारा वेंट्रिकल सिस्टोल किया था तब तो हमारा जो प्रेशर था सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर था, सिस्टोल के टाइम पे जो प्रेशर होगा सिस्टोलिक प्रेशर। लेकिन जब वेंट्रिकल डायस्टोलिक फेज में है तो जो स्पीड होगी ब्लड फ्लो की वो थोड़ी कम होगी और प्रेशर होगा वो थोड़ा कम एक्सर्ट होगा। तो प्रेशर एक्सर्टेड बाय फ्लोइंग ब्लड ऑन द लेटरल वॉल ऑफ द आर्टरी ड्यूरिंग वेंट्रिकल डायस्टोल। वेंट्रिकल के डायस्टोलिक पीरियड के टाइम पर जो ब्लड होता है लेटरल वॉल, आर्टरी की लेटरल वॉल पर जो प्रेशर एक्सर्ट करता है उसको डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर कहते हैं। वेंट्रिकल जब सिस्टोलिक फेज में था तब प्रेशर जो होगा वो 120 होगा, जब वेंट्रिकल डायस्टोलिक यानी रिलैक्सिंग कंडीशन में होगा तब जो प्रेशर होगा वो डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर होगा। इसकी जो एवरेज की बात करें, यहाँ का एवरेज कितना था 120 और यहाँ का एवरेज होता है 80 मिलीमीटर ऑफ मरकरी। अगर इसकी रेंज की बात करें तो ये होता है 60 to 90 मिलीमीटर ऑफ मरकरी Hg। तो ये हो गया हमारा सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर, डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर। तो इसमें अब अगला हम देखते हैं कि अगला क्या होता है, पल्स प्रेशर। जैसे ब्लड प्रेशर को जो
प्रदर्शित करने का जो एक्सप्रेस करने का जो मेथड है वो ऐसे करते हैं, सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर अपॉन डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर। मान लीजिए किसी का सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर कितना आया 120 और डायस्टोलिक कितना आया 80, तो हम कहेंगे उसका ब्लड प्रेशर 120/80 mmHg है। या किसी का सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर मान लीजिए आया 110, ये आया डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर 60, तो हम कहेंगे उसका ब्लड प्रेशर 110/60 मिलीमीटर ऑफ मरकरी है। यानी ऊपर का जो ब्लड प्रेशर होता है वो सिस्टोलिक होता है, नीचे वाला डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर होता है। तो ये हमने कर ली अपनी प्रेशर के बाद। अब आते हैं इसमें नेक्स्ट टॉपिक है अपना पल्स प्रेशर क्या होता है। पल्स प्रेशर क्या होता है, अगर हम क्या करें सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर में से डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर घटा देते हैं, सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर में से डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर घटा देते हैं तो हमारा पल्स प्रेशर मिलता है। अब हम एवरेज अगर लें तो एवरेज सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर कितना होता है 120, डायस्टोलिक कितना एवरेज होता है 80, तो पल्स प्रेशर हमारा कितना है 120 में से 80 या 40 मिलीमीटर ऑफ मरकरी। तो ये हमारा आ गया पल्स प्रेशर की बात आ गई। तो अब जैसे कि कोई कंडीशन है, किसी पर्सन का जो बीपी है, सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर है या मतलब बीपी, अगर बीपी बढ़ जाए, बीपी कैसे बढ़ेगा, अगर उसका क्या है कि जो हार्ट रेट बढ़ जाए, हार्ट रेट बढ़ जाए तो क्या होगा उसकी बीपी बढ़ जाएगी। तो हार्ट रेट बढ़ने को हम कहते हैं टैकीकार्डिया। तो टैकीकार्डिया, टैकी का मतलब, टैकी जहाँ भी शब्द आ जाए उसका मतलब होता है बढ़ना, और कार्डिया मैंने बताया आपको, कार्डिया रिलेटेड टू हार्ट होता है। तो टैकी कार्डिया यानी हार्ट रेट का बढ़ना, इंक्रीज हार्ट रेट। जैसे इसी तरह से कहीं पे आ जाए शब्द ब्रैडी कार्डिया, तो उसका मतलब होता है ब्रैडी जहाँ भी शब्द आ जाए उसका मतलब होता है घटना। टैकी का मतलब होता है बढ़ना, ब्रैडी का मतलब होता है घटना। तो ब्रैडी कार्डिया, ब्रैडी माने घटना, कार्डिया मीन्स हार्ट रेट। तो अगर ब्रैडी कार्डिया हार्ट रेट डिक्रीज हो जाए तो उसको कहेंगे ब्रैडी कार्डिया, या डिक्रीज हो गई हार्ट रेट। जैसे कि टैकेपनिया यानी कि अगर रेस्पायरेटरी रेट बढ़ जाए तो उसको कहेंगे, रेस्पायरेटरी रेट मतलब जल्दी जल्दी सांस लेने लगो तो उसको कहेंगे टैकेपनिया, ब्रैडेपनिया। ओके, तो ये अपना, तो अब क्या होता है, अब हम कुछ डिजीज़ की बात कर लेते हैं। जैसे क्या कि एंजाइना क्या होता है, हार्ट फेलर क्या होता है। तो एंजाइना क्या होता है, इसको पहले इरेज कर लेते हैं ना। एंजाइना का मतलब होता है अगर आपके चेस्ट में तेज़ी से अगर दर्द होने लगे, अचानक से दर्द हो तो उसको हम कहेंगे एंजाइना। अब क्यों हो, एक्यूट चेस्ट पेन क्यों होता है, जैसे कि अगर अपने कार्डियक मसल को सप्लाई, ऑक्सीजन की सप्लाई नहीं मिलती है, जैसे कि मसल है, ये अपना हार्ट है, नहीं कार्डियक मसल है। अब कार्डियक मसल का कोई सा भी टिश्यू है, अगर उसको ऑक्सीजन की सप्लाई नहीं मिलेगी तो यहाँ से सेंसरी सप्लाई जो होती है, सेंसरी सप्लाई का मतलब जो हमें बताए, जो दर्द हो, जैसे टच, हम किसी चीज़ को छू रहे हैं, कोई चीज़ ठंडी है या गर्म है, कोई पेन हो, टेम्परेचर हो, इसके बारे में बताएं, उसका काम होता है सेंसरी फाइबर, सेंसरी नर्व फाइबर का काम होता है। तो सेंसरी सप्लाई, अगर जैसे किसी टिश्यू को ऑक्सीजन की सप्लाई नहीं हो रही है तो उस टिश्यू की जो सेंसरी सप्लाई है वो हमें चेस्ट वॉल में, जो चेस्ट वॉल होती है हमारी, उसमें जो पेन है उसको जनरेट करती है। तो एंजाइना क्या होता है, एक्यूट चेस्ट पेन। क्या होता है, एक्यूट चेस्ट, एक्यूट माने तेज़ी से,
एकदम अचानक तेज़ी से चेस्ट पेन होने लगे। क्यों? इनएडिक्वेट मतलब जो पर्याप्त सप्लाई ना मिले ऑक्सीजन की कार्डियक टिश्यू की, या ब्लड की पर्याप्त सप्लाई ना मिले। अगर ब्लड कम पहुंचेगा तो भी ऑक्सीजन की सप्लाई नहीं मिलेगी। तो मेन चीज़ है कि ऑक्सीजन की सप्लाई कार्डियक मसल को ना मिले तो एंजाइना होने लगता है। एंजाइना हो। अब हार्ट फेलर क्या होता है? हार्ट फेलियर का मतलब होता है कि जैसे कि अगर अपनी हर एक बॉडी को जितना मतलब अपने हर एक टिश्यू को जितने ब्लड की ज़रूरत है, हार्ट उतना पंप नहीं कर पा रहा है। जैसे नॉर्मल कंडीशन में आपको कम ब्लड की ज़रूरत है, अगर आप दौड़ रहे हैं तो आपको ब्लड की ज़्यादा ज़रूरत है, तो हार्ट को ज़्यादा कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स जल्दी करना चाहिए, क्योंकि ब्लड को जल्दी पंप करना है, टिश्यू तक पहुँचाना है। लेकिन किसी भी कारण से जो हार्ट है उतना ब्लड पंप नहीं कर रहा है जितना कि किसी टिश्यू की ज़रूरत है, तो उस कंडीशन को हम कहते हैं हार्ट फेलर। यानी कि हार्ट इज नॉट पंपिंग एज मच टू कंप्लीट द नीड ऑफ द बॉडी टिश्यू, तो एंड ब्लड इफेक्टिवली टू मीट द नीड ऑफ द बॉडी। ये अपना हो गया हार्ट फेलर। अब क्या आता है अपना हार्ट अटैक। हार्ट अटैक का ही दूसरा नाम होता है मायोकार्डियल इन्फार्क्शन। तो हार्ट अटैक क्या होता है? हार्ट अटैक यानी कि अगर अपने किसी भी टिश्यू की डेथ हो जाए, किसी भी हार्ट की, जैसे हार्ट कोई भी ऑर्गन है छोटे छोटे टिश्यू से मिलकर बना होता है और हर एक टिश्यू छोटे छोटे सेल से मिलकर बना होता है। तो हार्ट के किसी भी टिश्यू की, मान लीजिए ये वाले टिश्यू किसी भी टिश्यू की डेथ हो जाए तो उस कंडीशन को हम कहते हैं हार्ट अटैक। हार्ट अटैक का दूसरा नाम होता है MI का मतलब मायो कार्डियल इन्फार्क्शन, INFARCTION। तो MI भी, इसको हार्ट अटैक को MI ही बोलते हैं। जब किसी कार्डियक मसल के एक पार्ट की डेथ हो जाती है, डेथ ऑफ ए पार्ट ऑफ, अब ये कार्डियक मसल की डेथ कैसे हो सकती है? ऐसे भी हो सकती है जैसे कि हार्ट को जो सप्लाई करने वाली आर्टरी होती है, जैसे कि हर एक टिश्यू को अपना काम करने के लिए एनर्जी की ज़रूरत होती है। एनर्जी तो उसमें का ग्लूकोज होगा या फिर फैट प्रोटीन के ऑक्सीडेशन से मिलेगी। अब इसका ऑक्सीडेशन करने के लिए ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है, तो ब्लड क्या करता है, हर एक टिश्यू को ऑक्सीजन पहुंचाता है। तो मान लीजिए कि कुछ ऐसा हो जाए कि ब्लड ऑक्सीजन ना पहुंचाए उस टिश्यू तक, वो टिश्यू तो अपना एनर्जी गेन नहीं कर पाएगा, तो उस टिश्यू की डेथ हो जाएगी। तो जो हार्ट की जो मसल होती हैं उसको जो ब्लड सप्लाई जो आर्टरी करती हैं, उन आर्टरी का नाम होता है कोरोनरी आर्टरी। अब क्या होता है, किसी भी कंडीशन में जैसे कोरोनरी आर्टरी में ब्लॉकेज हो जाए, यानी कोरोनरी आर्टरी बंद हो जाए किसी तरह से, जैसे कि हार्ट की मसल को जो सप्लाई करने वाली जो आर्टरी होती हैं उनका नाम होता है कोरोनरी आर्टरी। दो कोरोनरी आर्टरी होती हैं हार्ट की, राइट एंड लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी। अगर कोरोनरी आर्टरी में किसी तरह से ब्लॉकेज आ जाए तो सबसे पहले क्या होगा कि टिश्यू को जो है ऑक्सीजन की एडिक्वेट मात्रा में ऑक्सीजन नहीं मिलेगी, तो पहले क्या होगा, एंजाइना। अगर यही बना रहा है तो एंजाइना किस में बदल जाएगा, हार्ट अटैक में, तो कार्डियक मसल की डेथ हो जाएगी। तो कोरोनरी आर्टरी ब्लॉकेज हो कैसे सकता है, जैसे कि आपके डाइट में लिपिड कंटेंट ज़्यादा है, बॉडी में LDL लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन या VLDL मतलब कोलेस्ट्रॉल ज़्यादा बढ़ रहा है किसी तरह से, तो क्या करेगा, ये आर्टरी में कोलेस्ट्रॉल जैसे ही ज़्यादा बढ़ता है तो ये आर्टरी में इस तरह से चिपकने लगता है, और चिपकते ये इसके जो फ्लो है ब्लड का उसको ऑब्स्ट्रक्ट करने लगता है। जब इसको ब्लॉक कर देता है तो एंजाइना होगा, एंजाइना के बाद हार्ट अटैक होगा। तो ये हमारा हो गया हार्ट अटैक के बारे में। यही मायोकार्डियल इस्चीमिया होती है, जो ब्लड टिश्यू को, हार्ट मसल के टिश्यू को एडिक्वेट ब्लड सप्लाई ना हो तो उसको कहते हैं मायोकार्डियल इस्चीमिया।
मायोकार्डियल, मायो का मतलब होता है मसल, कार्डियक, मायोकार्डियल, इस्चीमिया, मायोकार्डियल इस्चीमिया। इस्चीमिया जहाँ शब्द आ जाए उसका मतलब यही होता है कि ऑक्सीजन की कम सप्लाई हो रही है। और मायोकार्डियल, मायो मतलब मसल और कार्डियल मतलब रिलेटेड टू हार्ट, यानी हार्ट की मसल को कम ऑक्सीजन की सप्लाई हो रही है। यानी कि जब हार्ट की मसल को कम ऑक्सीजन की सप्लाई होती है तो हम उस कंडीशन को कहते हैं मायोकार्डियल इस्चीमिया। रिड्यूस्ड सप्लाई ऑफ ब्लड टू कार्डियक मसल, ये अपना हो गया मायोकार्डियल इस्चीमिया। अब आते हैं हम ईसीजी, जो ईसीजी ग्राफ आप बहुत पढ़े होंगे, इसके बारे में आपको बताते हैं। ईसीजी, ईसीजी जो मेन टॉपिक है बहुत अच्छा टॉपिक, इंटरेस्टिंग टॉपिक है। जो हार्ट में कोई प्रॉब्लम होती है तो डॉक्टर सबसे पहले ईसीजी देख के अनुमान लगाते हैं कि शायद ऐसा हो सकता है, कंफर्म नहीं करते हैं कि जैसे कि ईसीजी में क्या होता है, कई वेव होती हैं। हम इसको बताते हैं पहले। ये जो ईसीजी में ये जो पहली वेव होती है इसको कहते हैं पी वेव, और जो नीचे की तरफ जाने वाली वेव होती है इसको कहते हैं क्यू वेव। जो ऊपर की तरफ जाने वाली वेव होती है इसको एस वेव, और फिर दोबारा नीचे वाली क्यू आर एस वेव, आर वेव है ये, एस वेव है, और इसको कहते हैं टी वेव। अब क्या होता है, जो पी वेव होती है ये ईसीजी का फुल फॉर्म क्या होता है, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम। इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम जो ग्राम। अब क्या होता है, ईसीजी क्या होता है, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम क्या होता है, एक ग्राफ पेपर पे जो ईसीजी इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी है। ईसीजी का मतलब क्या है, इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी ऑफ द हार्ट। पहले इसको वो लिखते हैं इलेक्ट्रिकल जो हार्ट मसल में, किसी भी मसल के कॉन्ट्रैक्ट होने में, रिलैक्स होने में एक एक्शन पोटेंशियल जनरेट होता है। एक्शन पोटेंशियल जनरेट होता है तो प्लस माइनस चार्ज होता है, तो करंट, थोड़ा सा माइन्यूट वोल्टेज का करंट फ्लो होता है। तो उस जो करंट फ्लो होता है उसमें जो वोल्टेज होता है, जो इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी हार्ट में होती है, तो उसी को जो मेजर करके जो ग्राफ आता है उसका, ईसीजी का, उसी को हम कहते हैं इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम। वो क्या होती है, इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी ऑफ द हार्ट, मैकेनिकल एक्टिविटी नहीं, ओनली इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी ऑफ द हार्ट। तो जैसे कि हार्ट में क्या होता है, 2 टाइप के चैम्बर होते हैं, 4 चैम्बर होते हैं, एट्रिया, वेंट्रिकल। जब एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करता है, एट्रिया सिस्टोल करता है, तो उस वेव को कौन दिखाता है, पी वेव दिखाता है। इसको क्या है, एट्रियल सिस्टोल। ये पी वेव है, एट्रियल सिस्टोल दिखाएगा, और क्यू आर एस कम्प्लेक्स है, ये दिखाएगा। इसको अलग से लिखते हैं। पी वेव जो होता है एट्रियल सिस्टोल को दिखाता है, और जो क्यू आर एस कम्प्लेक्स होता है, क्यू आर एस कम्प्लेक्स होता है, ये क्या करता है, वेंट्रिकल जब अपने कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो उसको दिखाता है वेंट्रिकल सिस्टोल। अब वेंट्रिकल सिस्टोल, और टी जो वेव है, यहाँ पे एक तरह से सिस्टोल ना लिख के हम डीपोलराइजेशन लिखें, क्योंकि जो सिस्टोल होता है,
सिस्टोल का मतलब होता है हार्ट कॉन्ट्रैक्ट करना। तो जैसे कि इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी जो एक्शन पोटेंशियल है वो पहले जनरेट करता है, सिस्टोल बाद में होता है, लगभग साथ साथ होता है, लेकिन जो सिस्टोल है वो कैसे होगा, जब एक्शन पोटेंशियल पहले जनरेट होगा। तो एक्शन पोटेंशियल जब जनरेट होता है तो हम उसको कहते हैं डीपोलराइजेशन। और जो क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स है ये बताएगा वेंट्रिकल डीपोलराइजेशन, इतना लिख दे रहे हैं। अब जो टी वेव होती है ये दिखाती है वेंट्रिकल, देखो किसी मसल के एक्शन पोटेंशियल में कौन कौन से फेज होते हैं, पहले इसको लिख देते हैं, रीपोलराइजेशन, वेंट्रिकल रीपोलराइजेशन। थोड़ा आपको ब्रीफ कर देते हैं कि डीपोलराइजेशन रीपोलराइजेशन क्या होता है। कोई मसल है जब कॉन्ट्रैक्ट करती है तो पहले क्या होता है कि डीपोलराइजेशन एक्शन पोटेंशियल आता है, वो एक बड़ा टॉपिक है, उसको एक अलग वीडियो में बताएंगे, ऐसे नॉर्मली ब्रीफ करे दे रहे हैं। तो कोई मसल जब कॉन्ट्रैक्ट करती है तो उसमें क्या होता है, सबसे पहले एक्शन पोटेंशियल आता है, फिर मसल कॉन्ट्रैक्ट होना स्टार्ट करती है। एक्शन पोटेंशियल जब आता है तो उस कंडीशन को कहते हैं मसल डीपोलराइज्ड हो गई। जब डीपोलराइजेशन होता है तब जो मसल होती है वो कॉन्ट्रैक्ट करती है, डीपोलराइजेशन के बाद दोबारा अपनी नॉर्मल कंडीशन में आना उसको कहते हैं रीपोलराइजेशन। तो जब रीपोलराइजेशन होता है तो मसल रिलैक्स होती है, डायस्टोलिक, अगर हार्ट मसल है तो डायस्टोलिक फेज में जाएगी। तो क्या होता है यहाँ पे जैसे क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स है, यहाँ पे वेंट्रिकल डीपोलराइजेशन, इसी की जस्ट बात क्या होगा, वेंट्रिकल डीपोलराइजेशन हुआ यानी वेंट्रिकल मसल कॉन्ट्रैक्ट करेगी यानी वेंट्रिकल सिस्टोल होगा, और टी वेव में क्या होगा, वेंट्रिकल रीपोलराइजेशन यानी वेंट्रिकल रिलैक्स होगा। और जो एट्रिया का जो रीपोलराइजेशन है वो इसी वेव में मिक्सचर हो जाता है, उसकी बात हम नहीं करते हैं। तो जो ईसीजी होता है इसमें मेन चीज़ ये याद रखनी है, जो इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम होता है वो ग्राफ होता है जो हम निकालते हैं इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी हार्ट का। लेकिन अगर इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ हो जाए तो जो मशीन होती है जो इसको मेजर करती है उसको इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ कहते हैं, ये इसमें उल्टा है। जैसे कि जो ब्रेन होता है उसकी इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी को जो मेजर करता है उसको कहते हैं ईईजी, और हार्ट की इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी को ईसीजी। इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ होता तो वो मशीन हो जाती जो इसको मेजर करती, और इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम का मतलब है जो ग्राफ पेपर आता है ना, ग्राफ में जो छप के आता है पूरा ये मेजर होके आता है उसको कहते हैं ईसीजी। ओके, अब क्या होता है कि अगर जैसे कि पी वेव है, अगर पी वेव का जो मैग्नीट्यूड है यानी ये बड़ी हो जाए, नॉर्मल साइज से अगर पी वेव बड़ी हो जाए तो पी वेव बड़ी हो जाए एट्रियल डीपोलराइजेशन को शो करता है पी वेव, यानी कि पी वेव बड़ी हो रही है यानी डीपोलराइजेशन ज़्यादा हो रहा है। और डीपोलराइजेशन ज़्यादा कब होगा, यानी मसल कॉन्ट्रैक्शन ज़्यादा फोर्स से कब कॉन्ट्रैक्ट करेगी, जब उसमें क्या होगा कि जो वो मसल है हाइपरट्रॉफी हो जाए। अब हाइपरट्रॉफी क्या होता है, कोई मसल अपने साइज में इंक्रीज कर जाए तो उसको कहते हैं हाइपरट्रॉफी। दो शब्द होते हैं, हाइपरट्रॉफी एंड हाइपरप्लेसिया। हाइपरट्रॉफी का मतलब होता है मसल साइज में इंक्रीज कर जाए, और हाइपरप्लेसिया का मतलब होता है मसल की जो सेल हैं, सेल का जो नंबर है वो इंक्रीज कर जाए। जैसे कि हाइपरट्रॉफी को अगर दिखाएं, अब हाइपरट्रॉफी क्या है, जैसे ये एक सेल है तो हाइपरट्रॉफी में क्या होगा कि यही एक सेल कितना बड़ा हो जाए, इतना बड़ा हो गया, तो इस सेल की हाइपरट्रॉफी हो गई। लेकिन अगर हम हाइपरप्लेसिया की बात करें, सेल का साइज नहीं, सेल का नंबर बढ़ जाए, ये एक सेल है, 2 सेल हो जाए, 3 सेल हो जाए, 4 सेल हो जाए, 5 सेल हो जाए, ये हो गया हाइपरप्लेसिया। हाइपरट्रॉफी का मतलब होता है मसल का साइज बढ़ जाना, मसल फाइबर का साइज बढ़ जाना। हाइपरप्लेसिया मसल फाइबर की जो नंबर है वो इंक्रीज कर जाए। और एट्रोफी, ए मतलब होता है नहीं, हाइपर मतलब ज़्यादा, ए मतलब नहीं, यानी कि जो सेल है वो डीजनरेट करने लगे, उसका साइज बिल्कुल छोटा हो जाए। तो जिसकी मसल क्या होती है कि जिसकी मसल क्या है एट्रोफी हो जाती हैं, जिनकी मसल का एट्रोफी हो जाता है वो बच्चे या वो एडल्ट पर्सन कोई भी होते हैं वो बिल्कुल पतले हो जाते हैं एट्रोफी में। अगर हाइपरट्रॉफी होती है तो उनका साइज, जैसे कि हाइपरट्रॉफी, जैसे कोई जिम करने वाला व्यक्ति है तो उसमें क्या होता है जो मसल होती हैं उसका साइज बढ़ जाता है, तो उसमें मसल की हाइपरट्रॉफी हो जाती है। तो ये होता है।
तो ये हो गया अपना ईसीजी। तो पी वेव में क्या होता है, अगर पी वेव इनलार्ज करें, इसको मिटा देते हैं, अगर पी वेव बढ़ जाए तो क्या होता है, एट्रिया की जो मसल होती है उनमें हाइपरट्रॉफी हो जाती है, यानी कि उनका आकार बढ़ जाता है, साइज बढ़ जाता है, एट्रियल मसल हाइपरट्रॉफी। अगर क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स कॉम्प्लेक्स क्यों बोलते हैं, क्योंकि इसमें 3 वेव मिली हैं, क्यूब मिली है, आर मिली है, एस मिली है, इसीलिए क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स मिलते हैं। ये किसको, वेंट्रिकल डीपोलराइजेशन को दिखा रहा था। अगर इसका साइज बढ़ेगा यानी वेंट्रिकल ज़्यादा कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है, यानी उसकी सेल है, मतलब उसकी जो मसल फाइबर है वो उनमें हाइपरट्रॉफी हो गई, तो इसमें वेंट्रिकुलर मसल हाइपरट्रॉफी हो गया। अब क्या होता है कि ये यहाँ से लेकर यहाँ तक का जो इंटरवल होता है इसको बोलते हैं पी आर इंटरवल। अपनी मसल में क्या होता है, एक्शन पोटेंशियल जो होता है वो सबसे पहले कहाँ पे जनरेट होता है, पिछले लेक्चर में हमने बताया था कि अपनी जो एट्रिया होती है, एट्रिया के अपर राइट कॉर्नर पे क्या होता है, ऐसे नोड होता है। ऐसे नोड में एबिलिटी होती है कि खुद से एक्शन पोटेंशियल जनरेट कर दे। तो जैसे कि मान लीजिए दोबारा हार्ट बनाते हैं, जल्दी जल्दी में बनाते हैं। ये बाल्ब हो गए अपने, ये राइट एट्रियम हो गया, ये लेफ्ट एट्रियम हो गया, राइट वेंट्रिकल हो गया, यहाँ पे इंटरमस्कुलर सेप्टम होता है, ये लेफ्ट वेंट्रिकल हो गया, ये पल्मोनरी ट्रंक हो गया, और ये लेफ्ट वेंट्रिकल से ये अयोटा निकल रहा है। तो इसमें क्या होता है, राइट एट्रियम जो होता है इसकी अपर जो कॉर्नर पर यहाँ पे ऐसे नोड होता है। ऐसे नोड तो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल जनरेट करता है, तो एक्शन पोटेंशियल जब जनरेट होता है तो ये पूरे इसमें आता है फैलता है, यहाँ पे फैलता है, फिर यहाँ पूरे में फैल जाता है। तो क्या होता है कि यहाँ से एक्शन पोटेंशियल जनरेट होना चालू किया। अब जब क्यू आर एस वेव चालू हुई तो वो क्या, वेंट्रिकल डिपोलराइजेशन को दिखा रहा है, यानी यहाँ से यहाँ तक का जो टाइम है वो यहाँ से एक्शन पोटेंशियल के यहाँ से यहाँ तक जाने का समय है। तो अगर किसी भी तरह यहाँ पे कोई ब्लॉकेज आ जाए, किसी भी तरह से ब्लॉकेज आ जाए, तो क्या होगा, ये पी आर जो इंटरवल है वो बढ़ जाएगा। तो पी आर इंटरवल कब बढ़ेगा, पी आर इंटरवल आपका कब बढ़ेगा, एनी ब्लॉकेज बिटवीन एट्रियम एंड वेंट्रिकल। तो ये हमारी हो गई कुछ क्लिनिकल कंडीशन इससे रिलेटेड। अब हम एक हार्ट मर्मर, एक साउंड आता है जो हार्ट की एबनॉर्मल साउंड होती है, हार्ट मर्मर। जो हार्ट की एबनॉर्मल साउंड होती है उसको कहते हैं हार्ट मर्मर। एबनॉर्मल साउंड ऑफ हार्ट। जब वेंट्रिकल फिल होते हैं तो उसमें कोई अलग ही, मतलब कि जो एबनॉर्मल साउंड हो, सही साउंड ना हो, उसको कहते हैं हार्ट मर्मर। तो ये हमने कुछ नॉर्मल टॉपिक जल्दी जल्दी कंप्लीट कर लिए। अब हम बात करते हैं जो हमारी हार्ट साउंड होती है, जो लब डब होती है, वो किस तरह से होती है उसके बारे में जानते हैं, उसकी पिच के बारे में जानेंगे। इधर हो गया अपना
टाइम, इधर हो गया अपना पिच। तो जो पहली वाली होती है वो ज़्यादा टाइम के लिए होती है, लेकिन पिच उसकी लो होती है। ये फर्स्ट जो हार्ट साउंड है जिसका नाम है लव, LUV, ये कब आती है? जब ये जो फर्स्ट हार्ट साउंड है कब आती है? जैसे एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट किया, ब्लड किस में आया? जैसे हम किसी एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट किया तो ब्लड किस में आया? वेंट्रिकल में आया। तो जब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो ब्लड क्या है, वेंट्रिकल से एट्रिया में वापस ना जाए, तो जो एट्रिया और वेंट्रिकल के बीच जो वाल्व लगे होते हैं वो तुरंत बंद हो जाते हैं। तो उन वाल्व के बंद होने के कारण फर्स्ट हार्ट साउंड आती है। तो वही फर्स्ट हार्ट साउंड की जो आवाज़ होती है वो ऐसी होती है, लबडब लबडब लबडब, इस तरह से करके होती है। तो उस हार्ट साउंड क्या होती है, ज़्यादा समय के लिए होती है, लेकिन उसकी पिच कम होती है, यानी कि एक तरह से फ्रिक्वेंसी टाइप की थोड़ी कम होती है, लाउडनेस। अब सेकंड हार्ट साउंड की बात करें। अब जब वेंट्रिकल में ब्लड फिल हो गया है तो वेंट्रिकल जब कॉन्ट्रैक्ट किया था तो AV वाल्व तो बंद हो गई थी, इसी के कारण फर्स्ट हार्ट साउंड आई थी। तो यहाँ पे अगर हम लिख दें जब AV वाल्व क्लोज होते हैं, लेकिन अब क्या होता है, अब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगा। अब जब वेंट्रिकल रिलैक्स करना स्टार्ट करता है, वेंट्रिकल रिलैक्स करना स्टार्ट करता है तो क्या होता है, जो सेमी ल्यूनर वाल्व होते हैं, अगर जैसे कि वेंट्रिकल से ब्लड आयोटा में गया तो वेंट्रिकल रिलैक्स करना स्टार्ट करते हैं तो ब्लड आयोटा में से दोबारा वेंट्रिकल में वापस ना आ जाए। तो इसीलिए क्या होता है, ये वाल्व जो सेमी ल्यूनर वाल्व क्लोज होते हैं, जब सेमी ल्यूनर वाल्व क्लोज होते हैं तो सेकंड हार्ट साउंड आती है। जैसे कि ये मान लीजिए एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट की, ब्लड इसमें आया, जब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है तो ये जो वाल्व है तुरंत बंद आती है, तो यहाँ पे फर्स्ट हार्ट साउंड आती है। और जब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट कर लिया तो ये खुलते हैं। जब वेंट्रिकल रिलैक्स करने वाला होता है तो जो ब्लड है दोबारा इसमें ना आ जाए वेंट्रिकल में, तो ये जो वाल्व हैं ये वाले क्लोज होते हैं। इन वाल्व को कहते हैं सेमी ल्यूनर वाल्व। अगर एओर्टा के साइड वाले हैं तो इनको एओर्टिक वाल्व भी कह सकते हैं। अगर वो हम जो पल्मोनरी यानी लंग के लिए जा रहे हैं तो उनको पल्मोनरी वाल्व भी कह सकते हैं। तो सेमी ल्यूनर वाल्व जब क्लोज होते हैं तो उसको हम कहते हैं सेकंड हार्ट साउंड। सेकंड हार्ट साउंड की जो पिच है वो ज़्यादा होती है, ये वही सेकंड हार्ट साउंड। इसकी जो आवाज़ होती है डब टाइप की होती है। अब इसमें क्या है, अब फर्स्ट हार्ट साउंड और सेकंड हार्ट साउंड के बीच का जो टाइम है वो आप बता सकते हैं? तो बिल्कुल ईजी है। क्या फर्स्ट हार्ट साउंड कब हुई थी? जब वेंट्रिकल ने स्टार्ट किया था, कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट किया था, ठीक। अगर हम कार्डियक साइकिल अपनी याद करें, पिछले लेक्चर में बताई थी, तो क्या था कि यहाँ से वेंट्रिकल स्टार्ट 0.1 सेकेंड के लिए एट्रिया सिस्टोल किया था, फिर क्या किया था, एट्रिया तो पूरे 0.7 सेकेंड तक डायस्टोलिक पीरियड में रहा था, लेकिन यहाँ से 0.3 सेकेंड के लिए वेंट्रिकल सिस्टोलिक पीरियड में रहा। तो यहाँ पे वेंट्रिकल क्या कर रहा है, कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट कर रहा है, तो यहाँ पे क्या हो रहा था, AV वाल्व क्लोज हो रहे थे, वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट। अब जब वेंट्रिकल रिलैक्स करना स्टार्ट कहाँ से करेगा, यहाँ से करेगा। तो वेंट्रिकल जैसे, तो यहाँ पे सेमी ल्यूनर वाल्व जो है क्लोज हो जाएंगे, सेमी ल्यूनर वाल्व क्लोजेज। जहाँ पे सेमी ल्यूनर वाल्व क्लोज होंगे वहाँ पे सेकंड हार्ट साउंड आती है, सेकंड हार्ट साउंड। AV वाल्व जहाँ पे क्लोज होते हैं वहाँ पे फर्स्ट हार्ट साउंड। तो एक हार्ट साउंड से दूसरी हार्ट साउंड के बीच का टाइम 0.3 सेकेंड होता है। तो ये हमने कर ली नॉर्मल हार्ट साउंड की बात अपनी। तो ये हमारी कुछ हार्ट साउंड के बारे में हो गई। तो अब क्या है, अगर हम हार्ट रेट के रेगुलेशन की बात करें कि जैसे कि कभी कभी हमारा हार्ट रेट क्या है, इंक्रीज हो जाती है, कभी कभी हार्ट रेट मतलब दिल की धड़कन हमारी स्लो हो जाती है, तो इसको कौन रेगुलेट करता है? इसका रेगुलेशन बहुत सारी चीज़ें करती हैं, बहुत सारी मतलब कि करते हैं। तो मैं इनमें से कुछ आपको कुछ के बारे में बताने जा रहा हूँ। ये है मान लीजिए आपका हार्ट। आपको क्या लगता है कि हार्ट रेट कब बढ़ सकती है, हार्ट रेट को कब बढ़ना चाहिए?
तो एक बार सोचिए, अगर हम दौड़ रहे हैं, दौड़ते समय हमारे टिश्यू, बॉडी टिश्यू हैं, उनको ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत पड़ेगी। जब बॉडी टिश्यू को ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत पड़ेगी तो एनर्जी को भोजन से, फूड से, कार्बोहाइड्रेट से निकालने के लिए ज़्यादा ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ेगी, और ज़्यादा ऑक्सीजन के लिए ब्लड जल्दी जल्दी वहाँ पे डिलीवर होना चाहिए, और ब्लड जल्दी जल्दी डिलीवर करने के लिए हमारे बॉडी में क्या होता है, हार्ट। तो हार्ट जल्दी जल्दी कॉन्ट्रैक्ट करेगा, ब्लड जल्दी जल्दी पहुँचाएगा टिश्यू, टिश्यू जल्दी जल्दी एनर्जी रिलीज करेंगे और वो हमारी भागने में मदद करेंगे। तो भागने के टाइम पे इसीलिए, यानी दौड़ते समय इसीलिए हमारी हार्ट रेट इंक्रीज हो जाती है। लेकिन हार्ट को कैसे पता चलता है कि हमें हार्ट रेट इंक्रीज करनी है या नहीं? तो उसके लिए बहुत सारी चीज़ें होती हैं, जैसे कि क्या होता है, ब्रेन। हमारे बॉडी में सिग्नल पहुंचाने के लिए मेनली 2 सिस्टम होते तो और भी हैं, लेकिन मेनली 2 होते हैं। एक होता है नर्वस सिस्टम, एक होता है एंडोक्राइन सिस्टम। नर्वस सिस्टम में नर्व आती हैं, जैसे कि ब्रेन से हमने कुछ सोचा, जैसे मेरी ये उंगली है, अब मैं सोच रहा हूँ कि इस उंगली को मुझे हिलाना है। ब्रेन से मैंने सोचा लेकिन हिला इससे लिए, तो क्या है कि दिमाग से जो हमारी सिग्नल है, माइंड से, ब्रेन से सिग्नल है, वो क्या आती है, नर्व से होकर जाती है। छोटी छोटी नर्व हमारे, जैसे ये हमारा स्पाइनल कॉर्ड है, ये हमारा ब्रेन है। स्पाइनल कॉर्ड क्या होता है, जो हमारी पीछे रीढ़ की हड्डी होती है, वर्टिब्रल कॉलम होती है, इसके अंदर एक स्ट्रक्चर होती है, एक नली ऐसी, डंडी ऐसी पतली सी होती है, कॉर्ड लायक, उसको बोलते हैं स्पाइनल कॉर्ड। अब देखो, जो हमारी बॉडी, एक तो सिग्नल या तो क्या कर सकता है, ब्रेन डायरेक्ट हमारी बॉडी टिश्यू तक पहुंचाए, या क्या करता है, ब्रेन पहले स्पाइनल कॉर्ड को पहुंचाए, स्पाइनल कॉर्ड से बॉडी टिश्यू तक। तो ब्रेन से जो डायरेक्ट सिग्नल को बॉडी टिश्यू तक पहुंचाती हैं उसको कहते हैं हम क्रेनियल नर्व, उसको कहते हैं हम क्रेनियल नर्व। क्रेनियम शब्द जहाँ पर भी, क्रेनियम शब्द जहाँ पर भी आ जाए उसका मतलब होता है अपना ब्रेन, और क्रेनियल आ जाए यानी रिलेटेड टू ब्रेन, यानी क्रेनियल नर्व, यानी जो नर्व क्या होती है, पतली सी डंडी लायक होती है, पतली पतली नहीं, रस्सी टाइप की होती है, छोटी छोटी नस नहीं होती, ब्लड वेसल्स होती हैं, उसी तरह की ये भी छोटी छोटी निकलती हैं और सिग्नल पहुँचाने का काम करती हैं। तो उन क्रेनियल नर्व कितनी होती है अपनी, 12 पेयर्स, यानी कि 12 जोड़ी। और स्पाइनल नर्व, स्पाइनल कॉर्ड से जो निकलेंगी सिग्नल पहुंचाने के, उनको कहेंगे स्पाइनल नर्व्स। अब स्पाइनल नर्व्स कितनी होती हैं, 31 पेयर्स होती हैं, 31 पेयर्स, यानी 12 पेयर्स क्रेनियल नर्व, जिसमें से हैं ऑल्फैक्टरी, ऑप्टिक, ऑक्यूलोमोटर, ट्रॉक्लियर, ट्राइजेमिनल, एब्डिसेंट, फेशियल और ऑडी, वेस्टिबुलोकॉक्लियर, ग्लोसोफेरेंजियल, वेगस नर्व, और स्पाइनल एक्सेसरी और हाइपोग्लॉसल नर्व, ये अपनी 12 क्रेनियल नर्व। तो उनमें से क्या होता है, एक वेगस नर्व होती है, 10th जो नर्व क्रेनियल नर्व होती है, 10th, इसमें जो क्रम होता है वो फिक्स होता है। ऐसे अगर 10th की बात की जाए तो 10th की वेगस ही होगी, क्रम को सीरियल नंबर बदल नहीं सकते। तो वेगस नर्व क्या है, हार्ट पे आएगी। वेगस नर्व एक पैरासिम्पैथेटिक नर्व भी है। तो 2 सिस्टम हमारी बॉडी में होते हैं, एक सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम होता है, CNS पढ़ाना पड़ेगा, ऐसे ही बता दे रहे हैं, 2 सिस्टम होते हैं हमारी बॉडी में, पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम और सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम। जब हम रेस्टिंग कंडीशन में होते हैं, आराम से बैठे हुए होते हैं, कोई दिक्कत नहीं होती है, तब हमारा पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम एक्टिवेट होता है। लेकिन जब हम भाग रहे होते हैं, डर रहे होते हैं, जैसे मान लीजिए शेर आ गया किसी तरह से, तब हमारा क्या, सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम एक्टिवेट होता है। तो पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम का काम होता है जो बॉडी की एक्टिविटी है उनको कम करना है। तो वेगस नर्व पैरासिम्पैथेटिक नर्व है, तो ये क्या करेगी, हार्ट रेट को कम करेगी। हार्ट रेट लेके दे रहा हूँ, वेगस नर्व क्या करेगी, हार्ट रेट को कम करेगी, कम मतलब इनिवेशन, लिख देता हूँ, हार्ट रेट को डिक्रीज हार्ट रेट, ये वेगस नर्व का फंक्शन हो गया। लेकिन अगर हमें जैसे कि शेर आ गया तो मुझे भागना है, तो उसके लिए क्या करना है, सिंपैथेटिक एक्टिवेट होना है। तो सिंपैथेटिक के लिए अलग अलग सी यहाँ से स्पाइनल कॉर्ड में से स्पाइनल नर्व निकलती हैं, वो सिग्नल पहुँचाती हैं। और जो एड्रीनल ग्लैंड एक अपनी होती है, एड्रीनल
रीनल जहाँ शब्द है उसका मतलब होता है किडनी, वृक्क। हमारी जो किडनी जो यूरिन का फॉर्मेशन पेशाब बनाती हैं उसको कहते हैं रीनल ग्लैंड। तो रीनल उसको कहते हैं रीनल। अब एड मतलब जुड़ी हुई, तो जो ग्लैंड रीनल यानी किडनी से जुड़ी होती हैं उसको कहते हैं एड्रीनल ग्लैंड। हमारे शरीर में 2 किडनी होती हैं, इनके ऊपर एड्रीनल ग्लैंड पाई जाती हैं। यानी कि जो रीनल है, किडनी है, किडनी के ऊपर जो ग्लैंड पाई जाती हैं जो जुड़ी होती हैं उसका नाम हमने क्या दिया, एड्रीनल ग्लैंड। तो एड्रीनल ग्लैंड क्या करते हैं, इसके कई पार्ट होते हैं, इनमें से जो एक पार्ट होता है वो क्या करता है, एपिनेफ्रिन और नॉर एपिनेफ्रिन रिलीज करता है। जो एपिनेफ्रिन नॉर एपिनेफ्रिन रिलीज करता है ये क्या करता है, सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम को इंक्रीज करता है। तो ये हार्ट रेट को क्या करेगा, इंक्रीज करवा देगा। तो एड्रीनल ग्लैंड से एपिनेफ्रिन नॉर एपिनेफ्रिन को क्या करेंगे, इंक्रीज हार्ट रेट। ये हमारे मेन टॉपिक हो गए। और भी बहुत सारी जैसे कैरोटिड बॉडी होती है, बैरो रिसेप्टर होते हैं, वगैरह वगैरह चीज़ें होती हैं जो हमारी हार्ट रेट को रेगुलेट करते हैं। तो हाँ, अब ब्रेन को पता कैसे चला कि जैसे कि क्या करना है, तो क्या होता है, जैसे कैरोटिड बॉडी है, हमारी बॉडी के अलग अलग पार्ट में सेंसर लगे होते हैं। जैसे कि हमारी जो हार्ट था, हार्ट से ऊपर अयोटा था, अयोटा की एक ब्रांच होती है कॉमन कैरोटिड आर्टरी। अयोटा होता है ना, अयोटा से एक आर्टरी निकलती है ऊपर की तरफ, कॉमन कैरोटिड आर्टरी, दोनों तरफ एक एक होती है। अब कॉमन कैरोटिड आर्टरी जहाँ पर बाइफरकेट यानी कि 2 भागों में बढ़ती है, वहाँ पे कैरोटिड बॉडी और कैरोटिड साइनस पाया जाता है। तो कैरोटिड साइनस, साइनस का मतलब डायलेशन कहीं पे जगह, तो ये सेंसर का काम करता है, ब्लड प्रेशर सेंसर का काम करेगा कैरोटिड साइनस। और कैरोटिड बॉडी की जो ब्लड की पीएच कितनी है उसको रेगुलेट करने का काम करेगा। तो कैरोटिड बॉडी कहाँ पे होगी, कैरोटिड साइनस, ये आप ध्यान रखना। तो आज का ये हमारा कुछ नॉर्मल जो पूरा था कंप्लीट कर दिया है। इसमें से हार्ट का जो मेन टॉपिक था, वैसे तो हार्ट बहुत बड़ा है, कभी भी कुछ भी कभी ख़त्म नहीं हो सकता है, उसमें बहुत सारा नॉलेज है। अभी आप MBBS में देखो तो हार्ट के बारे में बहुत सारा दिया गया है। तो बस यही है, थैंक यू, धन्यवाद, कि फिर दूसरे लेक्चर में मिलेंगे, धन्यवाद।